हाय फ्रेंड, कैसे हैं आप? आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं अपने फ़ोन में रिंगटोन चेंज कैसे कर सकते हैं। बहुत इजी स्टेप है जो आपको देखने फॉलो करने। आइए गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं अपने फ़ोन में रिंगटोन चेंज किस तरीके से करनी है। रिंगटोन चेंज करने के लिए पहले हम सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद हमें यहाँ काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। तो हमें यहाँ एक ऑप्शन देखने को मिलेगा साउंड। हमें साउंड पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद हमें यहाँ काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। तो हमें एक ऑप्शन देखने को मिलेगा फ़ोन रिंगटोन। हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप अपनी जो भी रिंगटोन चाहें इस तरीके से चेंज कर सकते हैं। आप देख सकते हैं इस तरीके से आप अपने फ़ोन में कोई भी रिंगटोन चेंज कर सकते हैं। इस तरीके से आप अपने फ़ोन में रिंगटोन चेंज कर सकते हैं। गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।